हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत सुनता चैनल में। आज अपने वीडियो में आपको बताने वाले हैं बहुत ही यूजफुल, फायदेमंद होम रेमेडीज की रेसिपी जो आपको सर्दी, जुकाम, बुखार और खांसी से बचा के रखेगा। सिर्फ 2 चम्मच आप इसे सुबह शाम गरम गरम खाएंगे तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगी और सर्दी, जुकाम, खांसी, छींकों से कोसों दूर रखेगा। तो चलिए देखते हैं हम होम रेमेडीज कैसे बनाते हैं, वो भी एकदम कम समय में, एकदम सिंपल तरीके से। तो गैस चला के हमने पैन रख दिया। पैन हमारी गर्म हो गई तो 3 बड़े चम्मच हमने यहाँ पे घी ले लिया था, देसी घी है। घी को हमने मेल्ट कर लिया। तो 5 चम्मच हमने बेसन ले लिया और बेसन को डाल के अच्छी तरह से हमें घी में मिक्स कर देना है। तो बेसन को हमने छान के लिया है। तो बेसन अच्छी तरह से यहाँ पे घी में मिक्स हो चुकी है। अब यहाँ पे हम 1 चम्मच घी और डाल देते हैं और गैस को हम स्लो कर देते हैं। स्लो फ्लेम पे हमें बेसन को 2 मिनट के लिए भून लेना है, जब तक बेसन का कलर न चेंज हो जाए, बेसन से खुशबू ना आने लगे। तो बेसन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। 2 मिनट के लिए लगातार चलाते हुए हमने यहाँ पे बेसन को भून लिया है। देखिए बेसन का कलर भी चेंज हो चुका है और बेसन में से बबल्स दिखने लगे हैं। तो बेसन को भूनने के बाद हमने यहाँ पे आधा चम्मच हमने हल्दी डाल दी, हल्दी पाउडर डाल दिया है। हल्दी बहुत ही गुणकारी होती है, शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। तो हल्दी डालकर 1 मिनट के लिए हमने और भून लिया है, हल्दी का कच्चापन निकल जाए। 4 लौंग डाल दिए हैं। लौंग भी बहुत फायदेमंद होती है, ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती है। आप चाहे तो आधा चम्मच अजवाइन भी डाल सकते हैं, अगर आपको अजवाइन का फ्लेवर अच्छी लगती है तो लौंग डालने के बाद हमने अच्छी तरह से 1 मिनट के लिए और भून लिया है। आप चाहे तो लौंग को निकाल भी सकते हैं या फिर चबाना चाहे तो चबा भी सकते हैं, वो आप पे डिपेंड है। यहाँ पर हमने हल्का से मिठास देने के लिए हमने गुड़ डाल दिया है। चीनी नहीं डालनी है, गुड़ ही डालनी है। तो गुड़ को हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था, जिससे आसानी से गुड़ हमारी मेल्ट हो जाए। तो गुड़ यहाँ पे आसानी से मेल्ट हो गई है। तो यहाँ पर हमने पानी ले लिया 1 गिलास। तो पहले हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और बेसन में अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है कि बेसन में गुठलियाँ वगैरह बिल्कुल ना रहे। तो बेसन को अच्छी तरह से हमने मिक्स करने के बाद बाकी बचे हुए भी पानी डाल देंगे और इसे हम गाढ़ा कर लेंगे एकदम लापसी की तरह। तो ज्यादा नहीं पकाना है, बस 1 मिनट के लिए और पका लेना। तो देखिए इससे ज्यादा में पतला नहीं रखना, ना इससे ज्यादा में गाढ़ा रखना है। तो गैस को हम यहाँ पे बंद कर देते हैं क्योंकि हमारी होम रेमेडी बेसन लापसी बन के तैयार है। अब आधा चम्मच हमने यहाँ पे ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। ब्लैक पेपर भी स्वास्थ्य के लिए लाभदायक और गुणकारी होती है, ये तो आपको पता ही है। तो अच्छी तरह से हमारी होम रेमेडी बेसन लापसी बन के तैयार है। अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। हमने यहाँ पे बादाम ले लिया क्योंकि बादाम भी गर्म होती है, फायदेमंद होती है। जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो ले सकते हैं। बादाम को चॉप करके डाल दिया। आधा चम्मच से भी कम हमने इलायची का पाउडर डाल दिया है। इलायची पाउडर डालना ऑप्शनल है। और इसी तरह से हमने सब कुछ बेसन लापसी होम रेमेडीज को हमने एक बर्तन में निकाल लिया है। आप भी इसे जरूर ट्राई करिए, जरूर बनाइए, बहुत ही फायदेमंद होती है। सर्दी, जुकाम, छींकों, खांसी से बचा के रखती है। बस इस चीज का ख्याल रखिएगा, इसे गरम गरम ही लेना है, इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है और देसी घी ही डालनी। जब इस लापसी को बनाइए तो देसी घी डालिएगा। अगर आपको हमारी होम रेमेडीज बेसन लापसी बनाने का तरीका अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कर दीजिएगा। लाइक वाले बटन को जरूर क्लिक करिएगा। फर्स्ट बार चैनल पाए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।